तो चलो अब मैं अपनी इस प्यारी लिपस्टिक को इस केक में छिपा देती हूँ और अब मैं इसे आराम से बंद कर देती हूँ। अब ठीक है, तो चलो अब मैं इसे लेकर अपने स्कूल चलती हूँ। अरे पिंकी बेटी रुको, इस क्लास में लिपस्टिक अलाउ नहीं है। अरे नहीं मैम, मेरे पास तो केक है। अरे वो तो तुम्हें चेक करने के बाद ही पता चलेगा। अरे हाँ, सब कुछ सही है, तो अब तुम जाओ। अच्छा मैम ठीक है। फाइनली मैं तो इस मैम से बाल बच ही गई और अब मैं इधर आकर बैठ जाती हूँ। तो चलो अब मैं इस केक को खोल देती हूँ और अब मैं इसमें से अपनी प्यारी लिपस्टिक को निकाल लेती हूँ और अब मैं इसे अपने होठों पर लगा लेती हूँ। अब ठीक है, मम्मी पापा से प्यार करने वाली वीडियो को लाइक और